नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के अपने इस यूट्यूब चैनल आयुर्वेदिक उपचार में। आइए आज के इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं। मान लीजिए किसी को बार बार छींक आ रही हो, चाहे सर्दी जुकाम होने की वजह से या मौसम की एलर्जी की वजह से, या फिर आपको पेट में गोला बनता हो वायु का। जी हाँ, पेट में गैस की प्रॉब्लम होती हो तो उसको जड़ से समाप्त करने के लिए तेज पत्ते का कैसे इस्तेमाल करना है, इसको समझ लीजिए। आपकी ये समस्या जड़ से समाप्त हो जाएगी। अगर आपके पेट में वायु का गोला बनता है या फिर सर्दी जुकाम और छींक की प्रॉब्लम है, खास करके छींक की प्रॉब्लम और जुकाम की प्रॉब्लम है, तो आप ये तरीका अपना लीजिए। क्या कीजिए, तेज पत्ता लीजिए और उसको पानी में उबालिए। जी हाँ, तेज पत्ते को 1 कप पानी में उबालिए, जैसे चाय उबालते हैं वैसे। जी हाँ, तेज पत्ते को वैसे उबालिए जैसे आप चाय उबालते हैं, उसी तरीके से। इसके बाद उस काढ़े का सुबह सुबह सेवन कीजिए। आप देखेंगे कि आपके जो छींक आने की प्रॉब्लम है वो रुक जाएगी और आपका जुकाम कंट्रोल हो जाएगा। इसके अलावा पेट में अगर गैस की प्रॉब्लम रहती है तो वो निकल जाएगी। आफरा की प्रॉब्लम शांत होती है इससे। ये बेस्ट तरीका है। आपको अगर हरी पत्तियां मिल जाती हैं तो और अच्छी बात है, हरी पत्तियों का काढ़ा पीजिए। हरी पत्तियां नहीं भी मिलती हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आप तेज पत्ता दुकान से भी ला सकते हैं, उसका भी काढ़ा बना करके सेवन कर सकते हैं। चाय की तरह से काढ़ा बना लीजिए तेज पत्ते का, उसका सेवन कीजिए। उससे पेट की गैस की प्रॉब्लम आपकी हमेशा के लिए खत्म होगी, साथ ही साथ छींक आने की प्रॉब्लम खत्म होगी। ये आज की वीडियो रही। ऐसी ही नई वीडियो इस चैनल के माध्यम से हम लेकर के आते रहते हैं, तो ऐसी नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। साथ ही साथ वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिए, ताकि अन्य लोगों तक पहुंच सके। फिलहाल विदा लेते हैं आज की इस वीडियो से। जुड़ेंगे नई वीडियो में, तब तक खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।